खान कैसा आया। फोकस करेगा। तो गाइस ये जो माइक है तो इसको कनेक्ट करने के लिए अगर आपका जैसे कोई मोबाइल में ये जो गेम है मतलब कि माइक है सॉरी गेम का वो कनेक्ट नहीं होता, मतलब कि जैसे यहाँ से अपना वीडियो स्टार्ट करेंगे तो यहाँ से वीडियो स्टार्ट करेंगे, वीडियो स्टार्ट होने के बाद जो है तो इसमें आवाज़ नहीं जाता है इस माइक के दौरान। कौन सी माइक? ये जो अभी इससे अभी आवाज़ आपके पास आ रही है इस माइक के वायरलेस माइक, ठीक है ना। तो इस माइक से आवाज़ नहीं जाती है, किसी मोबाइल में नहीं सपोर्ट करता, किसी सपोर्ट करता है डायरेक्ट चालू करने के बाद, ठीक है ना। चालू करने मतलब कि यहाँ पर अगर इंजेक्टर लगाओगे जो इसका होता है तो एक रेड कलर की लाइट जलेगी उसमें, इसका मतलब वो ऑन हो गया, और इसमें एक ग्रीन कलर की लाइट जलेगी तो इसका मतलब ये कनेक्ट हो गया है। पहले रेड और ग्रीन जलेगी इसका मतलब ये चालू हो गया, और फिर ग्रीन जलेगी इसका मतलब कनेक्ट हो गया। लेकिन काम नहीं करता है। इसको काम करने के लिए आपको कोई भी मोबाइल हो जिसमें काम नहीं करता, एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा जिसका नाम है ओपन कैमरा, ठीक है ना। इसको आपको चलाना नहीं है, यूज नहीं करना है, बस डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको एक सेटिंग करना है, अभी भी मैंने डाउनलोड किया है। इसको सेटिंग क्या करना है, इसमें ये सेटिंग पे जाना है आपको। इसके बाद आपको चले जाना है वीडियो सेटिंग पर। वीडियो सेटिंग में जाने के बाद आपको चले जाना है ऑडियो सोर्स पे, और यहाँ पर आपको जाकर ये एक्स्ट्रा माइक एक % पर क्लिक कर लेना है, ठीक है ना। इसको ओके कर देना, ठीक है ना। इतना करने के बाद आपको वापस ले आना है, ठीक है ना। अब आज से क्योंकि अब से इसको साइड में रख दो ऐप को, इससे आपको कोई भी यूज नहीं लेना है। इसको बैकग्राउंड में बंद कर दो, इसका सब कुछ बंद कर दो, सब पूरा सिस्टम बंद कर दो, बस इतना सेटिंग कर लो। इसके बाद आप ऑन करोगे कैमरा और अपने ये जाओगे वीडियो में और वीडियो चालू करोगे। उसको लगाने के बाद तो आपकी आवाज़ जाने लगेगी। अभी जिस मोबाइल से आप मतलब जिससे कैमरा से जिस मोबाइल से आपकी वीडियो ये बन रही है तो उस मोबाइल में यही सिस्टम किया गया है, पहले नहीं सपोर्ट करता था। तो मैं ये ऐप डाउनलोड किया हूँ और इसको इससे ये सेटिंग कर दिया। इसके बाद इसको बैक कर दिया और इस ऐप से अभी मेरे को कोई मतलब नहीं है। हालाँकि ये कोई समस्या वाला ऐप नहीं है, मतलब कि कोई फेक वगैरह ये जो फ्रॉड वगैरह होता है, सही ऐप है। तो उसको यूज़ नहीं करना है, आपको नॉर्मल यूज़ करना है, जिससे अभी आप माइक से आवाज़ सुन रहे हो मेरी, वो आवाज़ उसी माइक से जा रही है। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक फॉर वॉचिंग वीडियो। मतलब कि इस मोबाइल से मैंने आपको समझाया है, अगर कनेक्ट इस मोबाइल से है जिससे आपको वीडियो बन रही है। तो ये कैमरा का ये आइकन है, ठीक है ना।
इसको आप डाउनलोड कर लेना, तो आपका काम हो जाएगा। और ये एक सेकंड में आपको दिखाता हूँ, वो तो देख लिया होगा वीडियो में आ गया, हालांकि फिर भी दिखा दूँ। वो वीडियो जो है तो क्या है कि फास्ट वाली थी, मैं लाया था तो पहले अनबॉक्सिंग कर दिए थे, बच्चे लिए थे, मतलब कि जो डिलीवरी वाला है। तो ये 8 माइक है, ठीक है ना, 6 साइज का बॉक्स रहता है, तो ये तो आप देख ही नहीं हो गया अभी। तो ये काफ़ी अच्छा वर्क करता है और इसकी टाइमलाइन भी काफ़ी बढ़िया है, मतलब कि नॉर्मल वीडियो बनाने के लिए 5 से 6 घंटे लगातार चल सकता है। तो